हेलो दोस्तों, मेरा नाम है आकाश मौर्य और आप सभी लोग का आपके अपने चैनल ऑल क्यूपी स्टडी पर बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, सेंट्रल रेलवे की जो है नई भर्ती आ चुकी फ्रेंड्स है। इसमें जो है सेंट्रल रेलवे अप्रेंटिस के जो है 2562 पद आए हुए फ्रेंड्स है। इसमें जो है योग्यता की अगर हम लोग बात करें तो योग्यता जो है मात्र 10वीं प्लस ITI मांगा गया फ्रेंड्स है। यदि आप लोग जो है 10वीं प्लस ITI पास हुए हैं फ्रेंड्स है तो आप लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। और फ्रेंड्स, इसका ऑनलाइन का लास्ट डेट की अगर हम लोग बात करें तो फ्रेंड्स इसका ऑनलाइन का लास्ट डेट जो है 22 जनवरी दिया गया है फ्रेंड्स। और इस वैकेंसी के लिए फ्रेंड्स ना ही आप लोगों को कोई एग्जाम देना पड़ेगा ना ही इंटरव्यू, यह केवल आप लोगों के मेरिट के आधार पर यह भर्ती होने वाली है फ्रेंड्स है। तो हम लोग आज की इस वीडियो हम लोग देखेंगे फ्रेंड्स है, इसमें जो है ऑनलाइन डेट क्या है फ्रेंड्स है, और इसके फ्रेंड्स जो है टोटल में इसमें कौन कौन से जो है पद की वैकेंसी आई फ्रेंड्स है, सभी जानकारी आज की इस वीडियो हम लोग देखने वाले हैं फ्रेंड्स है। तो वीडियो को बिना स्किप किए वीडियो को पूरा देखिएगा। और फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है, जो लोग अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हमारे द्वारा अपलोड की गई सभी वीडियो की जानकारी आप लोगों तक सबसे पहले पहुँचती रहे। तो फ्रेंड्स, हम लोग चलकर देख लेते हैं वेबसाइट पर क्या क्या जानकारी मेंशन किया गया है। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं, मैं वेबसाइट पर आ चुका हूं फ्रेंड्स, और आप लोग यहां पर देख सकते हैं RRC सेंट्रल रेलवे रिक्रूटमेंट 2020 यहां पर दिया गया फ्रेंड्स है। और यहां पर रेलवे रिक्रूटमेंट कॉल यहां पर दिया गया है सेंट्रल रेलवे मुंबई, यहां की यानी कि यह मुंबई की जो है वैकेंसी आई हुई फ्रेंड्स। ठीक है, अब बात करते हैं यहाँ पर पोस्ट नेम की। तो पोस्ट नेम जो है अप्रेंटिस की है, मैंने पहले भी बता दिया था फ्रेंड्स। और यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स दिए गए हैं फ्रेंड्स है, और एक तरह एप्लीकेशन फीस दिया गया। तो हम लोग जो है सबसे पहले एप्लीकेशन फीस को ही देख लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर एप्लीकेशन फीस की अगर हम लोग बात करें तो जनरल OBC का 100 रुपये लग रहा है, और ST SC और ऑल कैटेगरी की फीमेल महिलाओं की यानी क्या यहाँ पर कोई फीस नहीं लग रहा है, ये बिल्कुल जो है फॉर्म फ्री भरा जा रहा है फ्रेंड्स है। और बात करें फ्रेंड्स अगर इंपॉर्टेंट डेट की फ्रेंड्स, तो इंपॉर्टेंट डेट फ्रेंड्स जो है 23 दिसंबर यानी कल से ही आप ऑनलाइन फॉर्म होना स्टार्ट हो चुका फ्रेंड्स है। अगर इसके लास्ट डेट की अगर हम लोग बात करें तो इसका लास्ट डेट जो है 22 जनवरी दिया गया। ठीक है, और इसकी फीस पेमेंट की लास्ट डेट की अगर हम लोग बात करें तो यह भी जो है 22 जनवरी दिया गया फ्रेंड्स है। अब यहाँ पर बात करते हैं मेरिट लिस्ट की। तो मेरिट लिस्ट जो है आप लोगों का जल्द ही आ जाएगी फ्रेंड्स है। आप लोग जो है फॉर्म को फटाफट जो है ऑनलाइन करा लीजिए। ठीक है, अब बात करेंगे फ्रेंड्स हम लोग जॉब लोकेशन की। जॉब लोकेशन आप लोग को सेंट्रल रेलवे जोन में आप लोगों को जॉब लगने वाला है, यानी कि मुंबई की यहाँ पर लगने वाला है आप लोगों को जॉब है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स एज लिमिट की। ठीक, एज लिमिट फ्रेंड्स जो है 15 से लेकर 24 वर्ष के तक जितने भी छात्र हैं वे सभी लोग इस वैकेंसी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। ठीक है, अब बात करते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर नंबर ऑफ पोस्ट की। तो नंबर ऑफ पोस्ट मैंने पहले भी बता दिया फ्रेंड्स, और अभी यहाँ पर आप लोग देख भी सकते हैं नंबर ऑफ पोस्ट यहाँ पर दिया गया है वेबसाइट पर, जो है 2562 पोस्ट आया हुआ है। ठीक है, और हम लोग नीचे स्क्रॉल करके देख लेते हैं यहाँ पर और क्या क्या जानकारी यहाँ पर मेंशन किया गया है। ठीक है, यहाँ पर देख सकते हैं पोस्ट नेम यहाँ पर अप्रेंटिस की पोस्ट दिया गया फ्रेंड्स है, और यहाँ पर जोन वाइज वैकेंसी डिटेल्स दिए गए हैं। तो यहाँ पर मुंबई कोलेस्टर के लिए यहाँ पर जो है कोलेस्टर के लिए यहाँ पर देख सकते हैं कैरिंग वेन्यू कोचिंग के यहाँ पर जो है यहाँ पर जो है 258 पोस्ट आए फ्रेंड्स है। और कल्याण डीजल साइड के सीट के लिए जहाँ पर जो है 53 आया है, और कुर्ला डीजल सीट के लिए यहाँ पर जो है 60 पोस्ट हुआ है। और यहाँ पर श्री डी के लिए यहाँ पर जो है कालीन के लिए यहाँ पर जो है 179 पोस्ट आया हुआ फ्रेंड्स है। और यहाँ पर देख लेते हैं फ्रेंड्स और कौन कौन से पोस्ट के लिए यहाँ पर जो है आया हुआ फ्रेंड्स है। यहाँ पर श्री डी की हम जो है SR TRS के लिए यहाँ पर जो है कुर्ला का जो है यहाँ पर 192 पोस्ट आया हुआ फ्रेंड्स है। और जो है पारेल वर्कशॉप के लिए यहाँ पर जो है 418 पोस्ट आए हुए फ्रेंड्स हैं। और मटुंगा वर्कशॉप के लिए यहाँ पर जो है 547 आया हुआ है। वर्कशॉप है सबुल्ला के लिए यहाँ पर जो है 22, कुल्ला के लिए यहाँ पर जो है 60 पोस्ट आया हुआ है फ्रेंड्स है। अब बात करते हैं फ्रेंड्स हम लोग जो है यहाँ पर भुसावल कॉन्स्ट्रक्ट के लिए यहाँ पर जो है कैरिंग के लिए यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स 122 पोस्ट आया हुआ है। और इलेक्ट्रिक लोको को जो सीट के लिए यहाँ पर जो है 80 पोस्ट आया हुआ फ्रेंड्स है। तो इसी प्रकार देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर जो है यहाँ पर बहुत सारी वैकेंसी आई हुई फ्रेंड्स है। और यहाँ पर देख सकते हैं पुणे कोलेस्ट्रॉल के लिए यहाँ पर जो कुछ वैकेंसी आई हुई फ्रेंड्स है। और यहाँ पर हम लोग नीचे स्क्रॉल पर करके जाएंगे फ्रेंड्स, तो यहाँ पर देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पर नागपुर के लिए यहाँ पर जो है कुछ पोस्ट आए हुए हैं, यहाँ पर सोलापुर के लिए यहाँ पर कुछ पोस्ट आए हुए फ्रेंड्स है। तो ये ऐसी ऐसी बहुत सारी पोस्ट आए हुए फ्रेंड्स है, जिनका जो है पूरा टोटल जो है यहाँ पर 2500 कुछ पोस्ट आए हुए फ्रेंड्स है। और बात करते हैं फ्रेंड्स हम लोग एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। एजुकेशन क्वालिफिकेशन मैंने आप लोगों को पहले भी बता दिया हूँ फ्रेंड्स है। यहाँ पर जो हाई स्कूल में जो है आप लोगों को 50% मार्क मांगा गया फ्रेंड्स है आप लोगों के पास, या फिर इसके अलावा यहाँ पर मस्ट भी दिया गया है। यहाँ पर मस्ट प्रोसेस नेशनल ट्रेड सर्टिफिकेट इन रिलेटेड ट्रेड यहाँ पर दिया गया NCVT या STVT। ठीक है, तो इसके अलावा आप लोगों के पास ये ITI का सर्टिफिकेट आता है, तो आप लोग जो है इसको लगा सकते हैं। ठीक है, अब बात करें फ्रेंड्स आप लोगों को जो है ऑनलाइन होते समय आप लोगों को कौन कौन सा डॉक्यूमेंट यहाँ पर लगने वाला है फ्रेंड्स। तो यहाँ 10th का मार्कशीट लगने वाला है। 10th के मार्कशीट के अलावा या फिर SSC का जो है सर्टिफिकेट प्रूफ डेट ऑफ बर्थ के साथ होना चाहिए फ्रेंड्स, वो भी चल जाएगा। ठीक है, ITI का सर्टिफिकेट होगा वो भी चल जाएगा फ्रेंड्स है। और यहाँ पर जो है नेशनल ट्रेड यानी कि NCVT का जो है सर्टिफिकेट होगा वो भी चल जाएगा फ्रेंड्स। ठीक है, इसके अलावा जो है आप लोग जो है अपने कास्ट का जो है सर्टिफिकेट भी चाहिए, और PH सर्टिफिकेट चाहिए। ठीक है, तो यह जो है यदि आप लोग जो है
इसी कंपनी में जो है काम कर रहे थे या रेलवे में भी काम कर रहे थे। आप लोग यहाँ देखते हैं डिस्चार्ज सर्टिफिकेट फ्रॉम एक्स सर्विसमैन, ठीक है। तो आप लोग का इस कंपनी में कार्य कर रहे थे तो फ्रेंड्स उसको डिस्चार्ज हुए हैं तो फ्रेंड्स उसका सर्टिफिकेट चाहिए, ठीक है। आप लोगों को ये फोटो कापी चाहिए, ठीक है, सिग्नेचर चाहिए। तो इन सभी चीज़ों को आप लेकर आप लोग बहुत आसानी से ऑनलाइन कर पाएंगे यहाँ से भी, ठीक है। अब बात करें फ्रेंड्स आप लोग जो है ऑनलाइन कैसे कर पाएंगे फ्रेंड्स, तो उससे पहले हम लोग यहाँ पर देख लेते हैं आप लोगों को मेरिट बेस सिलेक्शन होने वाला है। फिर उसके बाद जो है आप लोगों का जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, ठीक है। अब बात करते हैं यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट लिंक दिए गए हैं फ्रेंड्स, हम लोग इसको देख लेते हैं। इंपॉर्टेंट लिंक फ्रेंड्स यहाँ पर अप्लाई ऑनलाइन दिया गया फ्रेंड्स है, सामने क्लिक हियर दिया गया। क्लिक हियर पर करके आप लोग सभी जानकारी को भर कर फ्रेंड्स है डायरेक्टली आप लोग स्वयं से भी अप्लाई कर पाएंगे हैं या फिर साइबर कैफे पे जाकर अप्लाई कर पाएंगे, ठीक है। अब बात करें फ्रेंड्स के ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आया फ्रेंड्स है, इसको आप डाउनलोड करना चाहते हैं फ्रेंड्स, डाउनलोड कर पाएंगे फ्रेंड्स। मैं इसका लिंक आप लोगों को अपने जो है डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा फ्रेंड्स। इसके साथ साथ अभी यदि कोई आप लोगों को जानकारी और चाहिए फ्रेंड्स तो आप लोग जो है इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर चले जाइए फ्रेंड्स। यहाँ पर आप लोगों को सभी जानकारी मिल जाएगी। फिर भी यदि कोई दिक्कत रहती है तो आप लोग हमको कमेंट कीजिएगा, मैं उसका आंसर 100% दूंगा, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये वीडियो को कैसा लगा हमको कमेंट बॉक्स में बताइएगा फ्रेंड्स है, और वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और जाते जाते फ्रेंड्स जो लोग नए हैं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि हमारे चैनल के हमारे द्वारा अपलोड की गई वीडियो आप लोगों तक सबसे पहले पहुंचती रहे। तो फ्रेंड्स हम लोग नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए टेक केयर, गुड।